ऐसे हैं जो रात को सोते समय नाक से आवाज निकालते हैं, संगीत निकालते हैं, और उनका संगीत विचित्र विचित्र तरह का होता है। जो सोते हैं ना वो तो मस्ती से सोते हैं, उनके पड़ोसी हमेशा परेशान होते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए सबसे अच्छी दवा है गाय घी। गाय घी को हल्का गर्म करें, रात में एक एक बूंद नाक में डाल के सो जाएं, नाक से आवाज आना बिल्कुल बंद हो जाए।